हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बताने वाला हूँ किक रिपेयर करने के बारे में। इसकी वजह से कई बार मैं गिरते गिरते बचा हूँ, तो मुझे लगा कि आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। कई बार किक हमारी बहुत लूज़ हो जाती है, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम आती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी किक कितनी लूज़ हो रखी है। ये देखिए, छोटी सी दिखने वाली प्रॉब्लम ये बहुत ही डेंजरस साबित हो सकती है। तो कई बार ये ट्रैफिक में ऐसी अपने आप ही पीछे आ जाती है, जिसकी वजह से मैं कई बार गिरते गिरते बचा हूँ। तो दोस्तों, मैं इसमें आपको बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या आती है। दोस्तों, इसका जो आप ये जॉइंट देख रहे हैं, जो इंजन में अटैच रहता है, जिस पे हमारी किक ये रोटेट करती है, इन दोनों के रोटेशन के बीच में एक बॉल होती है, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे। इस बॉल के नीचे एक स्प्रिंग रहता है। तो बार बार मूवमेंट होने की वजह से उस बॉल से जो वो पार्ट है जो इंजन में अटैच रहता है, क्लैंप टाइप का, इसमें एक गड्ढा सा हो जाता है, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच का गैप बढ़ जाता है और किक एकदम लूज़ हो जाती है। तो सिंपली हम करने के वाले हैं कि इस स्प्रिंग के नीचे एक पहले बॉल लगाएंगे, एक एक्स्ट्रा, फिर स्प्रिंग लगाएंगे, फिर उसके ऊपर अपनी ये मेन वाली बॉल लगाएंगे। और दूसरा है जो क्लैंप है जिसमें किक रोटेट होती है, उसको भी थोड़ा सा हथौड़े से मार के टाइट कर लेंगे। तरीके और भी काफ़ी सारे हो सकते हैं, लेकिन सबसे ईजी वे मेरे को यही लगा। तो ये छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से पूरा पार्ट खरीदने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से। आप इसको ऐसे ही रिपेयर करा सकते हैं किसी भी मैकेनिक शॉप पे जाके, बहुत ईजिली वो इस चीज़ को कर पाएगा। अगर आपके मैकेनिक को समझ में नहीं आ रहा है कि किस टाइप से करना है, तो आप उसको मेरा वीडियो दिखा सकते हैं। इस टाइप से आप देखिए, क्लैंप इसमें लग जाएगा तो एकदम टाइट ये फिटिंग हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों हमारी किक एकदम टाइट और सेफ हो गई है। और ये सब होने के बाद बस इसको इंजन में कर देंगे फिट। अगर आपकी किक में भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो आप भी अपने मैकेनिक के पास जाके ये करवा सकते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरह से आप भी अपनी किक को इजीली रिपेयर करवा सकते हैं। कोई ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगेगा, पैसे नहीं लगेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और इसी तरह के टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे बहुत जल्द मिलूंगा। तब तक के लिए राइड सेफ, जय हिंद।